किधर तक जाओगे अंकल? बेटा जहाँ तक तुम जा रहे हो वहीं तक चलूंगा। वैसे गेटअप अच्छा है आपका, पर्सनैलिटी के साथ जा रहा है आपकी। अच्छा, नाइस नाइस। बेटा तुमने हेलमेट नहीं लगा रखा। अरे अंकल, इस सड़क पे कोई पुलिस वाला नहीं होता। अरे ये क्या हो गया? बेटा देखो, ये जीवन का कटु सत्य है, या तो हेलमेट नहीं तो हेलमेट।